हेलो गाइस, वेलकम टू सक्सेस दिलीप। मैं दिलीप कर स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन नेवी अप्रेंटिसशिप की। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी अप्रेंटिसशिप की भर्ती आ चुकी है इंडियन नेवी में, जो कि नेवल शिपयार्ड रिपेयरिंग यार्ड की तरफ से वैकेंसी आई हुई है, जो कि इंडिया के सारे स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, बट वो ITI किए हुए हैं NCVT से। SCVT वाले जो स्टूडेंट अप्लाई किए नहीं कर सकते हैं। SCVT वाले अगर आपने ITI किया है तो आप इलिजिबल नहीं हो। ओनली नेशनल जो है आपका NCVT वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। मैं बता दूं, बहुत बड़ी मौका है अप्रेंटिसशिप की। इंडियन नेवी में अप्रेंटिसशिप करना बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, आपके लिए एक बहुत बड़ी गर्व की बात है। अगर आप एलिजिबल हो तो ज़रूर अप्लाई करें। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं और कितनी कितनी कौन कौन से ट्रेड वाले कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं। और एक बात फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। मैं बता दूं, इस चैनल पे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड पल पल की अपडेट दी जाती है। आपके लिए ये वीडियो अगर यूजफुल लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। जिसने भी ITI किया है और जॉब करना चाहते हैं, अप्रेंटिसशिप की तलाश कर रहे हैं, तो इससे बढ़िया मौका इंडियन नेवी में अप्रेंटिसशिप करना ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो उन तक वीडियो शेयर कर दें, वो भी अपना मौका जो ले सकते हैं। तो गाइस, आप देख सकते हैं इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आप चुके हैं। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ ट्रेड वाइज आपका पोस्ट दिया हुआ कितनी कितनी वैकेंसी है यहाँ पे आप देख लीजिए। जनरली इलेक्ट्रिशियन है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, मैकेनिक टर्नर, वेल्डर, पेंटर, सब दिया हुआ है यहाँ पे। इधर पोस्ट आपका दिया हुआ, वेरियस पोस्ट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो 172 वैकेंसी है। यहाँ सभी कैंडिडेट लगभग सभी इलेक्ट्रिशियन एयरक्राफ्ट वाले आप देख लीजिएगा कौन कौन से ट्रेड है। यहाँ पे आप अपना ट्रेड वाइज वैकेंसी टेबल अपना देख लीजिएगा इस तरह से। आप बात करें ST SC OBC वाले के लिए, आप यहाँ पे सब कुछ जो भी सिमिलर वैकेंसी इस समय दिया गया है 16 जून 15, वो सब आप देख लीजिएगा। अप्रेंटिसशिप की जो वैकेंसी के लिए आपको जो रिजर्वेशन मिलता है, वो कोची वालों के लिए थोड़ा रिजर्वेशन वहाँ पे रखा जाएगा। फिर आपका फिजिकली हैंडीकैप्ड वालों को उसके भी जो 3% वैकेंसी है जो आपका रिजर्व है। क्वालिफिकेशन की बात करें, अगर आपने 10th विद ITI किया है, 10th में अगर आपका 50% है और ITI में आपका लगभग 65% है, तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हो। बट आपका NCVT होना चाहिए। यहाँ पे SCVT नहीं चलेगा, ओनली NCVT वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो 18 से लेकर 21 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बट ST SC और OBC वालों के लिए जो सिमिलर वैकेंसी जो छूट दी जाती है वो आपको मिलने वाली है। वो जो आपको सिमिलर जो आपका ST SC वाला 5 ईयर्स और आपका OBC के लिए 3 ईयर्स का मिलता है। यहाँ पे मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए। 100 हाइट जो होना चाहिए 150 सेंटीमीटर होना चाहिए। वेट आपका 45 केजी से नीचे नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर रहेगा या 45 केजी तो चलेगा। आपका चेस्ट रखेगा लेस देन 5 सेंटीमीटर, आपको लेस चेस्ट देन इस पर नहीं होना चाहिए। जो आपका प्रीवियस ट्रेनिंग कैंडिडेट हु किड ऑलरेडी अंडर गोइंग टू आर करंटली, जो अप्रेंटिसशिप पहले कर चुके हैं वो इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है। जो इस टाइप में जो पहले आप कर चुके हैं या कर चुके हैं तो आप एलिजिबल नहीं हो। ओनली फ्रेशर ही अप्लाई कर सकते हैं जो कभी अप्रेंटिसशिप नहीं किया है लाइफ में। स्टाइपेंड की बात करें तो यहाँ पे गुड स्टाइपेंड मिलेगा मंथली में। ऐसा कोई यहाँ पे मेंशन नहीं किया कितनी मिलेंगे, फिर भी लगभग 7 से लेकर 10,000 के बीच में आपका शिपयार्ड में जो आपका स्टाइपेंड मिलता है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसीजर आपका रहने वाला है इस तरह कुछ, जैसे आपका फिर मेरिट बेस्ड पे आपका यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। पहले मैट्रिक का और ITI एग्जामिनेशन का जो इतने भी मार्क्स हैं, उसके बाद मेरिट लिस्ट पे आपका शॉर्ट लिस्टेड करके रिटन एग्जाम या फिर आपका जो है ओरल एग्जाम, एक ओरल टेस्ट होता है, उस तरह करके आपको बुलाएगा। जनरली इसमें ओरल टेस्ट होगा। रिटन एग्जाम की वैसे कोई पूरी संभावना नहीं है कभी करता है, ये डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है, कभी करता है तो कभी नहीं करता है। यहाँ पे एंड लिखा है, लेकिन ओरल टेस्ट और रिटन टेस्ट थोड़ी सी लेगा, उसके बाद उसी को लेगा जिसको यहाँ पे मेरिट बेस्ड पे बुलाया जाएगा। यानी मेरिट बेस्ड पे जिसको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा उसी का एग्जाम होगा। ऐसा कि नहीं जो कैंडिडेट्स फॉर्म फिल किए सबका एग्जाम होगा, वैसा नहीं होगा। जिसको मेरिट पे बुलाया जाएगा उसी का एग्जाम होगा। उसके बाद कुछ छटनी के बाद उसके बाद मेरिट फिर से बनाएगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका जो है मेडिकल होगा, फिर आपका इसमें सिलेक्शन होगा। ट्रेवल एक्सपीरियंस, जैसा कि आपको कोच्चि बुलाया जाएगा आपका एग्जाम्स के लिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं, मतलब वहाँ पे कोई ट्रेवल वाकई का खर्चा जो अब नहीं देगा। यहाँ पे आपका ट्रेनिंग स्टार्ट 15 अक्टूबर 2019 से जो आपका ट्रेनिंग है वो स्टार्ट हो चुका है। आप मतलब जो स्टार्ट होने वाली है 15 अक्टूबर 2019 तक आपका फॉर्म जो है स्टार्ट होगा वहाँ पे, मतलब आप ट्रेनिंग।
यहाँ पे बात करें आप एप्लीकेशन कैसे अप्लाई करना, तो ये ऑनलाइन नहीं है, ये ऑफलाइन आपको आना पड़ेगा, जो कि ऑफलाइन फॉर्म फिलअप करके उनको भेजना पड़ेगा ऑफिशियल वेबसाइट पे, यानी ऑफिशियल ऑफिस पे, जनरल पोस्ट के द्वारा। कोई स्पीड पोस्ट है कोई भी कैंडिडेट ना भेजें, याद रहे, स्पीड पोस्ट से आपको नहीं भेजना है, जनरल पोस्ट से भेजना है, पोस्ट ऑफिस से भेजना है आपको। यहाँ पे इनका ऑफिसर आप देख सकते हो, एंड एडमिरल सुपरिटेंडेंट 4 ऑफिसर इन चार्ज अप्रेंटिस ट्रेनिंग स्कूल। यहाँ पे दिखा हुआ एड्रेस है नेवल शिप रिपेयर यार्ड, नेवल बेस कोची, इतना जो भी है इनका पिन कोड है, पूरे अटैच बाय 23 जुलाई 2019, यानी 23 जुलाई 2019 से पहले आप इस फॉर्म को वहाँ पे भेज दीजिएगा। एप्लीकेशन यहाँ पे देख लीजिएगा, क्राइटेरिया क्या क्या लगने वाला, पासपोर्ट साइज फोटो लगने वाला है, एसएससी 10th का मार्कशीट लगने वाला है, आईटीआई का मार्कशीट लगेगा, उसके बाद आपका कम्युनिटी एसटी एससी ओबीसी जो भी लगेगा ये सब सिमिलर में। आप इसको डॉक्यूमेंट्स को आप अच्छा से रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही अपना जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगला बात करें को फॉर्म, तो फॉर्म का फॉर्मेट कुछ इस तरह आपका रहने वाला है। फॉर्म का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप इसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, उसके बाद इसको फिलअप करके जो जो साथ में डॉक्यूमेंट्स भेजने को यहाँ पे दिया जा रहा है उसको साथ में अटैच करके आपको यहाँ पे भेजना है। अगर आप इस फॉर्म को भर रहे हो तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं फॉर्म भरने वाला एक वीडियो बना लूँगा, आपको फॉर्म फिलअप कैसे करना है और क्या क्या साथ में भेजना है। आप इसको नोटिफिकेशन को बढ़िया से रीड कर लीजिएगा, अपना ट्रेड के अनुसार वैकेंसी टेबल वाइज पूरा कैसे आपको फिलअप करना है, वो भी आपका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आई होप गाइस वीडियो आपको पसंद आएगा, फिर भी कोई क्वेरी है तो तो कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर कर रहे हैं। और मेरी राय यही है, आप इस फॉर्म के एलिजिबल हो, अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, जरूर से जरूर अप्लाई करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।